Good morning to all students. I am Renu Tambuli from Leal Public School. Students, in this video we will read chapter number 4, Our Families. Okay, so in this chapter we will learn about types of families and nuclear and joint families. Kya kya hoti hai, hamare jo family members hote hain, the related to each other and family members work together. Okay, like ki nuclear family, big family, joint family and the single parent family. Okay, types of families like ki nuclear, next one is big family, joint and single parent family. Okay, so let's we understand about this chapter through this flow chart. Types of families, as I told you, like ki nuclear, big, joint and single parent family. Next point in this chapter, like members of a family are related to each other. कि हमारे जो परिवार में members होते, रिश्तेदार होते, एक दूसरे से कैसे related होते हैं, वो पढ़ने वाले हैं. Next point is members of family work and enjoy together. हमारे फैमिली में कितने मेंबर्स जो भी होते हैं वो एक दूसरे के साथ कैसे टाइम स्पेंड व्हाट वी से टाइम एंजॉय करते हैं या साथ में, है ना, एंजॉय कैसे करते हैं, वो सारी कुछ चीजें हम चैप्टर में रीड करने वाले हैं. सो काइंड ऑफ फैमिलीज वी नो अबाउट, फैमिलीज कैन बी स्मॉल और लार्ज. हम ये जानते हैं कि हम जहाँ परिवार में रहते हैं तो हमारी जो फैमिलीज होती है वो बड़ी भी होती है और छोटी भी होती है ना. In small families, parents and their children live together in the same house. Such families are known as nuclear families. Okay, nuclear families मतलब कि ऐसा परिवार, छोटी family जिसमें सिर्फ parents और उनके बच्चे रहते हो, right? Next, in some families like ki children live together with their parents and grandparents, है ना. Such a family is called a big family. ऐसा परिवार या ऐसी फैमिली जहाँ पे पेरेंट्स के साथ साथ बच्चे अपने ग्रैंड पेरेंट्स, दैट मीन्स कि दादा दादी जी के साथ रहते हो, उसे हम बिग फैमिली कहते हैं, राइट. सो हियर वी लर्न अबाउट न्यूक्लियर फैमिली एंड बिग फैमिली. ठीक है, टू टाइप्स फैमिलीज अभी तक हमने क्या कर लिया, कवर कर लिया. नाउ कमिंग टू द जॉइंट फैमिली. जॉइंट फैमिली दैट मीन्स की नेम से क्लियर होता है, मतलब बड़ा परिवार. इन या व्हाट वी से बहुत सारे पेरेंट्स साथ में रहते हो, मिलजुल कर रहते हो. इन सम फैमिलीज लाइक की चिल्ड्रन लिव विद देयर पेरेंट्स, ग्रैंड पेरेंट्स, आंट्स, अंकल्स एंड कजिन्स. सच अ लार्ज फैमिलीज आर कॉल्ड जॉइंट फैमिलीज. बड़े परिवार को ही हम क्या कहते हैं, जॉइंट फैमिली कहते हैं, जिसमें बहुत सारे जने एक साथ रहते हो. नेक्स्ट कमिंग टू द सिंगल पेरेंट फैमिली. फैमिलीज इन सम फैमिलीज A child lives with her or his father or mother. ऐसे परिवार जिनमें सिर्फ what we say कि जो child है अपने पापा, father या अपने mother, मम्मी के साथ ही रहते हो, या तो mother या father के साथ रहते हो, उसे हम single parent family कहते हैं. Okay? समझ में आया. Types of families like कि there are 4 types of families. Number 1 nuclear. Next is big, number 3 is joint and the last one is single parent. Okay, nuclear, big, joint and single parent family. Samajh mein aaya. Now coming to the family relationships. Okay, like ki in a family everyone is related to one another, hai na. Parivar mein har ek koi ek dusre se related hota hai. A member of our family, especially one who does not live with us. हमारे परिवार का एक ऐसा सदस्य जो हमारे साथ नहीं रहता है is known as a relative, right? रिश्तेदार कहते हैं ऐसा family member जो हमारे साथ न रहते हुए भी, है ना, एक member कहलाता है हमारे परिवार का. That is relative. Next students, as you can see, it's a family tree, है ना. आप भी ऐसे क्या कर सकते हो, फोटोज पिक करके फैमिली ट्री ऐसा आप भी मेक कर सकते हो, बना सकते हो.
Now coming to the work and fun in a family. हम परिवार में रहते तो जरूर है, बट साथ ही साथ वर्क भी करते हैं, काम भी करते हैं, फन भी करते हैं, मजा भी करते हैं, एंजॉय भी करते हैं. So let's read about this topic, okay? Our families make our house a home. हमारे परिवार ही क्या बनाते हैं, हमारा घर बनाते हैं, हमारा होम होता है, हमारा होम बनाते हैं, राइट? They fulfill our needs, support us and help us grow. जो हमारा परिवार होता है वही लाइक हमारे जो व्हाट वी से फैमिली मेंबर्स से ही हमारा परिवार बनता है और हमारी नीड्स, हमारी जरूरतें पूरी होती है, हमें सपोर्ट करते हैं और हमें हेल्प भी करती हैं और हेल्प अस ग्रो. ग्रो करने में, हमें बढ़ने में कौन मदद करता है? फैमिली मेंबर्स ही मदद करते हैं. एंड फैमिली मेंबर्स लव ईच अदर और एक दूसरे से प्यार भी करते हैं. दे हेल्प एंड टेक केयर ऑफ ईच अदर, एक दूसरे की हेल्प भी करते हैं और एक दूसरे का ध्यान भी रखते हैं. एंड दे ऑल्सो हैव फन टूगेदर और हमेशा एक दूसरे के साथ क्या करते हैं, मजा करते हैं, एंजॉय करते हैं, हंसी मजाक करते हैं, फन करते हैं. ओके ओके स्टूडेंट्स, सो टुडे वी रेड दिस चैप्टर and I hope so you very well understood about the types of families and the members of a family are related to each other and the work and enjoy together, right? So okay then, bye bye, thank you so much for watching this video, bye.